मीरपुर की आवाम जी शुक्रगुजार है जनाब साढ़े जो वज़ीर आज़म नवार उल हक साहब उन्होंने 7 स्टार अशने नाल व्यूअर्स जड़ा ना एक इंटरनेशनल लैवल नहीं जी कंपनी है और बहुत ज़बरदस्त तरीके नाल जड़ा मैं ना एक काम करी रही है। जिस तरह इन्हें हार रोड बनाई है उसकी एक मिसाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हालत सोना ठीक ठाक हो बल लो। उम्मीद करना कि तुसा सारे बल हो सो तो अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ो अमान चो सो व्यूअर्स तुसा तक ही हमारा फैमिली यूट्यूब चैनल AK2PK व्लॉग कश्मीर फाने नाल तो व्यूअर्स जिस तरह मैं तुसा दस्या सी कि इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग जो उसी हमारा उसने जो तुसा की दसा कि अल्लामा इकबाल रोड पर जो कम किस तरह हो रहा है लाइव मशीनरी दसा किस तरह ये सारा प्रोसेस होना मैं किस तरह गड्डियाँ अछनियां कारपेट जरा किस तरह पैना पाया तो अज जरा ना थोड़ा जहा जल्दी काम स्टार्ट होने लगा। वैसे तो राती काम करने से लेकिन अज जरा ना थोड़ा जल्दी काम स्टार्ट होने लगा है। तक सकने कि ये खलते हैं इसलिए अस्पताल है बिल्कुल सामने सरकारी हस्पिटल है उसने बिल्कुल सामने लास्ट तक क्या सी ब्लॉग जरा क्राउन प्लाजे ने बाहर तो ये जरा ना इतना तक पहुंची है हूँ जरा बस स्टार्ट होने लगा गड्डियाँ तक सकने पिछले लाइन च लगी सारियाँ जड़ियाँ लुक निका आई तो चलने स्टार्ट करने अज ना व्लॉग तो इस तो पहले अगर हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करके नो तो बेल आइकन की लाजमी प्रेस करके नो। व्यूअर्स ऐसा तकने पे हो कि इसकी जरा है ना एक कला लेकर मैं तक इसने नाल जरा है ना व्यूअर्स ऐसा जोड़सन इसी बाकी ये तकने पे असा पिछले रूले वगैरह सारा कुछ अजे बंद ही है कि जैसे ही इतों लुक पैना जरा स्टार्ट हो सी तो फिर ये जनाब नाल ये भी स्टार्ट हो जासन। व्यूअर्स शाम पे नहीं जानिया बल्कि अजाना होगी शामें नहीं तो ये तक की सकने हो पहला जरा ना अज ना जरा डंपर है वो लुक ना भरिया पहुंची आया वै मशीना नाल लाई छुड़िया बाकी मशीना जरा डीजल वगैरह पाने पे व्यूअर्स लाइट जी वो ऑन होगी है तकी सकने अस हूँ जरा वा स्टार्ट हुई जासी काम थोड़ी देर तक। व्यूअर्स ये तकने पे असा कि लुक जी पहुंची आई है रोडा पर क्योंकि डंपर ने अंदर जरा ना इसने अंदर जरा उल्टाई छोड़ा डंपर की ये तक सकने हो। उतों बजरी जी है ये इसने अंदर पई है तो उतों जो प्रोसेस हुई क्या ना तो यह पहुंची आई है व्यूअर्स। ये तकने पे जो कोने ना इन्होंने कोनिया ने विच पासन ये बैलेंस करने वास्ते
7 स्टार ना नाम है जड़ा साढ़े कश्मीर आया वै अद्दू ना जनाब साढ़े कश्मीर भी जड़ा ना इंटरनेशनल लैवल दियां जड़ियां सड़कां न ओह् बनन लगियां नहीं तो असें पता ही है पहले कि असन इत्थै किस तरह बास्कट जियां होनियां सन ओह् बनियां टुकरियां जियां सिरै पर चुकियां तो उससे गी फेंकने सन बजरी तो उससे ने उप्पर ना भी एक रूलर होना सी पुराना जा तो बस उ'ऐ चलाने सन जनाब तो सड़क बनी जानी सी जड़ी जनाब ना और दूए त्रीए महीने जड़ा ना उखड़ी जानी सी लेकिन जड़ा ना 7 स्टार अशने नाल व्यूअर्स जड़ा ना एक इंटरनेशनल लैवल नहीं जड़ी कंपनी है और बहुत ज़बरदस्त तरीके नाल जड़ा मैं ना एक काम करी रही है जिस तरह इन्हें हार रोड बनाई है उसकी एक मिसाल है तो स्पैशली जड़ा ना असां इस मौके पर मीरपुर दी आवाम जी शुक्रगुजार है जनाब साढ़े जो वज़ीर आज़म नवारुल हक साहब उन्होंने कि उन्हें जड़ा ना फंड रिलीज़ किए तो ये जड़ा ना मीरपुर ने आवाम की ये जड़ा सफरी सहूलत जी मुयसर की है क्योंकि इस रोडा पर जड़ा ना वो ट्रैवल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया सी व्यूअर्स तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जड़ा रोड है ना ये बहुत जल्दी जड़ी है इंशाल्लाह कंप्लीट हो जासी जड़ी वाई क्रॉस सुकी नहीं क्या इंशाल्लाह चुंगी तक तो बाकी भी तुसां गी अग्गै जलाना ये जिला चौक तक कंप्लीट हो जासी तो उस तो अग्गै जो रोड स्टार्ट होसी तो नाल तुसां गी ओह् भी अपडेट देना रहसा इंशाल्लाह तो इस नाल मिगी अज ने व्लॉग तो इजाज़त दियो तुसां बहुत शुक्रिया सो हमारा साथ देता तो आखिर च ये आखसां कि अपना ख्याल रखे दुआवां याद रखे अल्लाह ने वाला है।